दोस्तों, इस किसान के पास एक तोता होता है। तोता रोज बाजार से पैसे चोरी करके लाता है और सारे पैसे अपने मालिक को दे देता है। किसान इतना सारा पैसा देखकर बहुत खुश होता है। तभी एक दिन तोता बीमार हो जाता है और रोने लगता है। इसलिए किसान तोते को अपने घर से भगा देता है। फिर तोता अमीर बनने की सोचता है और तोता बहुत ज्यादा मेहनत मजदूरी करने लगता है। फिर तोता बाजार में जाकर गुब्बारे भी बेचने लगता है। बहुत मेहनत मजदूरी करने के बाद तोता ढेर सारा पैसे कमाता है। फिर तोता उन पैसों से एक पेप्सी का दुकान खोलता है, लेकिन तोते के दुकान पर बहुत कम लोग आया करते थे। फिर एक दिन तोते के दुकान पर पेप्सी खरीदने के लिए ढेर सारे लोगों की भीड़ लगी होती है और तोता पेप्सी बेच बेच कर बहुत ज्यादा अमीर बन जाता है और बुढ़ा भिखारी बन जाता है और बहुत पछताने लगता है। फिर भी अभी तक किसी ने तोते के लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।